किशन जी आपके फरमाइश पर बहुत ही अच्छा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। ध्यान दीजिएगा, यदि आप लोगों को किसी अन्य नाम का रिंगटोन या शायरी बनवाना है तो नाम लिखे। तो चलिए सुनाते हैं। किशन जी आपका फ़ोन आ रहा है। अगर आप रोटी सब्जी खा रहे हैं तो थोड़ा रुक जाइए, थाली साइड में रख दीजिए, हाथ जल्दी से साफ कर लीजिए। मोबाइल आपका बज रहा है, जल्दी से उठा लीजिए। इतना इंतज़ार मत करवाइए, फ़ोन उठाइए, बात कर लीजिए। प्लीज़ टू द कॉल किशन जी।